सी राहत मिली है। अचानक दिन में तेज हवाओं की रफ्तार ने पूरा का पूरा माजरा बदल दिया। अचानक मौसम में आए इस बदलाव से लोगों ने चैन की सांस ली। जहां एक और हवाओं ने आंधियों की शक्ल में धूल उड़ाई, वहीं पर थोड़ी देर बाद आसमान से बरसने लगा पानी। कुछ ही देर के लिए ही सही, लेकिन महानगर के लोगों को ये एहसास बड़ा खुशनुमा लगा। सड़कें जो शोले उगल रही थीं, वहां पर झमाझम बारिश ने उन्हें नहा डाला। आसमान जो अंगारे उगल रहे थे, पानी बरसाकर लोगों को सराबोर कर दिया। लेकिन इसके बाद भी उमस के लिए लोगों को तैयार रहना ही पड़ेगा। बरसात जब देखा नहीं तो